क्या आपको पता है कि एरोप्लेन का कलर सफ़ेद क्यों होता है? नहीं पता? और मैं बताता हूँ। जानने से पहले लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दो। तो देखो, सफ़ेद कलर इसलिए होता है क्योंकि जब एरोप्लेन आसमान में होता है तो सन की लाइट उसे रिफ्लेक्ट कर देती है, जिसके कारण पैसेंजर्स को प्लेन के अंदर कम गर्मी लगती है। और जब सिक्योरिटी चेक्स में कहीं भी क्रैक्स या डैमेज होते हैं, उन्हें रिपेयर जल्दी से जल्दी किया जाता है। वाइट कलर प्राइस में भी बहुत ज़्यादा सस्ते पड़ते हैं। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना।